लजीज खाना में। कल 9th मई है यानी कि मदर्स डे। सो विशिंग यू अ वेरी हैप्पी मदर्स डे। इस स्पेशल मौके पे मैं आप लोगों के लिए मग केक लेकर आई हूँ। आप ये मग केक एक बार जरूर बनाकर देखना और अपनी मदर्स को सरप्राइज देना। सो अगेन विशिंग यू अ वेरी हैप्पी मदर्स डे। आइए देख लेते हैं मग केक कैसे बनता है।